रामनाथ जी, आप बताइए आपको क्या परेशानी थी और कितने दिनों में आपकी परेशानी ठीक हुई? मेरा मैम एलर्जी का मतलब बार बार नाक से पानी आना, छींक आना, दिक्कत थी मेरे को। अब दिनों से आप यहाँ दवा लिया, मैं लगभग 1 महीने दवा खाया, मुझे काफी आराम हो गया। इससे काफी ठीक भी हो चुका हूँ। पहले सिट्राजिन की टैबलेट आप लेते थे? हाँ, बीच बीच में लेता था कभी कभी। अभी लेते हैं क्या? अभी मैं आपके बताए हुए अनुसार से चल रहा हूँ, अभी बंद कर रहा हूँ। हाँ जी बिल्कुल, अभी आपको बंद करना है, आपकी परेशानी बिल्कुल ठीक है, ठीक। धन्यवाद।